काका मतलब राहुल, ये रहा राहुल। तो गाइज अभी आज हम लोग ये बाइक चलाएंगे। हाँ, ये NS 200 है मगर NS 200 नहीं है 160 है। और अभी इसका फ्यूल देखो, एकदम फुल टैंक करके रखा है भाई ने। एक्चुअली आज हम लोग जा रहे हैं कि मेरा जो स्टॉक टायर है, मतलब M15 का जो स्टॉक टायर था 140 का, ये लगाएगा। इसमें 120 है, तो मेरा जो स्टॉक टायर था 140 का वो लगेगा इसमें। 160 है ये NS 160 ABS वाला मॉडल, मगर इसमें 200 का फुल स्टिकर विकर लगा हुआ है, ओरिजिनल स्टिकर लगा हुआ है। तो दूर से अगर कोई देखेगा तो पूरा समझेगा कि ये 200 ही है। भाई बहुत दिन से बोल रहा था कि एक चौड़ा टायर लगाना है, मतलब अपग्रेड करना है टायर को, थोड़ा टायर का साइज़ भी अपग्रेड करना है। तो मैं बोला कि मेरा जो स्टॉक है उसको ही ले ले, क्योंकि मेरा जो स्टॉक टायर है वो तो एकदम नया ही है, 3 मंथ्स का टायर है, नया ही है। तो बोला कि मेरा टायर ही लगा ले। और अभी जो नया NS 160 आया है, जिसका टॉप स्पीड 117 118 है, मैं टॉप स्पीड चेक भी कर चुका हूँ। तो ये जो बाइक है ये 2021 का बाइक है। इसका जो टॉप स्पीड है वो 128 129 ऐसा टॉप स्पीड है। तो ये चला के मज़ा आएगा। यार ये होता है NS यार अभी जो नया NS आया है ना, एकदम पूरा क्या कर दिया है पता नहीं। NS का जो एक्चुअल फील है वो ख़त्म हो चुका है अभी 160 में। 200 में क्या है पता नहीं, मगर पुराना जो 200 है वो तो भाई क्या ही था। A few moments later. तो आ चुके हैं अभी किशोर के पास, और किशोर दुकान पे ही है। फिर से वही रास्ते से जा रहे हैं जब मेरा टायर चेंज करा हुआ था। तो चलो अभी टायर तो ले लिए, मतलब मेरे पीछे वाला टायर तो ले लिया मैं। अभी फिर इसका पीछे लगेगा, जिधर से मैं लगाया हुआ हूँ उधर ही लगे जाऊँगा अभी, उधर ही। तो चलो। तो गाइस मैं अभी आ चुका हूँ सर्विस सेंटर पे, मतलब जिधर टायर वायर चेंज होता है उधर आ चुका हूँ। और ये देखो जाना पहचाना सा दुकान, अभी काम चल रहा है। अभी भाई का टायर खुल रहा है अभी, भाई का अभी 120 लगा हुआ है ना। 120 लगा हुआ है। हाँ, तो 120 लगा हुआ है और 140 लगाएगा। ये मेरा पीछे वाला जो इंजन में लगा हुआ था स्टॉक, वो टायर है। खुल चुका है अभी 120 वाला टायर। কত হচ্ছে হাওয়া হচ্ছে, ঠোকো একবার ঠোকো জোরে জোরে। হ্যাঁ আরে এক সাইডটা পড়ে নি নাকি, সাইডটা পড়ে যাবে আবার, ऑटोमेटिक फिट हो जाएगा अच्छे से अगर ठुकाई होगा तो। आग लगाने की तैयारी हो रहा है आग लगेगा, आग लगाना पड़ेगा। ए हेलमेट नहीं আমার কাছে, হেলমেট লাগবে না জানতে, আমি আগে তোমরা হাত কি করবে করো, আমি ভিডিও করি, আমি আজকাল নেই। ए आग लगेगा
टायर पे। चलो चलो चलो, हो गया हो गया। तो गाइस लग चुका है अभी, टायर लग चुका है। अभी स्टॉक टायर का क्या करूँगा पता नहीं। चेक करो। अभी आ चुका हूँ किशोर के दुकान पे, मतलब किशोर मीन्स हमारा ही एक ग्रुप का मेंबर है। अभी थोड़ा नैरो नैरो लग रहा है, मगर थोड़ा चलने के बाद, मेरा एकदम नया टायर है ना, तो इसलिए थोड़ा चलने के बाद अभी ठीक हो जाएगा पूरा। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं काका के इधर। काका मतलब राहुल, ये रहा राहुल, और काका का ऑफिस है इधर। तो गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट में बता देना। अगर अच्छे लगे तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट किसी अच्छे से ब्लॉग पे। टिल देन बी सेफ, राइट सेफ, स्टे पॉजिटिव एंड बाय बाय।